नमस्ते दोस्तों, पंकज चौधरी फॉर पीएनसी गारमेंट। जैसे कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि मैं आपको फैक्ट्री विजिट कराऊंगा। एक्चुअली फैक्ट्री में पूरा गड़बड़ चालू है, तो जो पॉसिबल विजिट कराता हूँ। देखिए, बिकॉज हमने बताया था आप लोगों को कि इस प्रकार से हम लोग फैब्रिक का रोल है ना, फैब्रिक का रोल लेके नहीं आते हैं, हम फैब्रिक खुद बनाते हैं। यार नीटिंग डाइंग करके हम लोग फैब्रिक खुद बनाते हैं। ऐसे अलग अलग कलर के फैब्रिक हमारे पास मिल जाएंगे आपको, है ना। फैब्रिक आने के बाद में जो हमारा डिपार्टमेंट होता है, वो हमारा सबसे पहले डिपार्टमेंट होता है कटिंग डिपार्टमेंट। तो हम लोग पहले फैब्रिक को कटिंग करते हैं। तो बेसिकली ये हमारा कटिंग डिपार्टमेंट है। तो ये हमारा कटिंग टेबल है। तो इसमें ऐसा होता है कि हम लोग अलग अलग कलर के फैब्रिक, अलग अलग साइजेस के हिसाब से कटिंग्स होता है। और ये हमारा फर्मा है, अलग अलग कंपनी के हिसाब से अलग अलग फर्मा का यूज करते हैं हम लोग। और जो हमारा स्टैंडर्ड फार्मा है, स्मॉल से डबल एक्सल का, वो फर्मा हमारे पास में होता है। कटिंग होने के बाद में ये हमारा दूसरा कटिंग टेबल है। ऐसा 2 कटिंग टेबल और भी थर्ड फ्लोर पे हमारा है। कटिंग होने के बाद में हम लोग का ये स्टिचिंग डिपार्टमेंट है। स्टिचिंग डिपार्टमेंट में हमारे पास ओवरलॉक मशीन, फ्लैट लॉक मशीन, सिंगर मशीन, सब कुछ अवेलेबल है। तो उसमें ऐसा है कि देखिए, हम लोग ये कलर बेसिकली हमारे पास में होता नहीं है, बाहर एज पर ऑर्डर हम कपड़ा डाइंग करके देते हैं। तो जो हमारे पास रनिंग कलर है, इसके अलावा अगर कोई कलर चाहिए तो हम आपको इसको डाइंग करके बना के देंगे फैब्रिक्स। ओके, ये देखिए, नॉर्मली हमारा ओवरलॉक मशीन से, और हमारा बेसिक जो सेलिंग है और राउंड टी शर्ट और ओवर साइज का सेलिंग ज़्यादा होता है। अभी काम चालू है ना। तो बेसिकली अगर आपको हमसे प्लेन टी शर्ट का रिक्वायरमेंट हो तो प्लेन टी शर्ट ले सकते हैं। अगर आपको हमसे विद प्रिंटिंग रिक्वायरमेंट हो वो भी ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको हमसे स्वेट शर्ट, जॉगर्स, हुडी या जिपर, ऐसा कुछ वैरायटी वो भी हमसे ले सकते हैं। आइए, हमारा सब कुछ इन हाउस है। हम बाकी मैन्युफैक्चर तो वीडियो में दिखाते नहीं कि हमारे पास रेडी स्टॉक में सब कुछ है। हम लोग खुद हमारे यहाँ मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। तो बेसिकली देखिए, हमारे ये बटन मशीन है, काज मशीन है, सब कुछ जो है हमारे पास में है, सब अवेलेबल है। ठीक है। इसके बाद में हमारा जो थर्ड फ्लोर पे डिपार्टमेंट धागा कटिंग चेकिंग का होता है। उसके बाद में आगे धागा कटिंग और चेकिंग होने के बाद में हम प्रॉपर साइज का मेजरमेंट करते हैं। ठीक है, फिलहाल किसी ब्रांड के लिए हम लोग माल बना रहे हैं, ब्रांड का नाम नहीं दिखाऊंगा मैं, है ना। हम किसी ब्रांड के लिए माल बना रहे हैं, तो प्रॉपर हमारे यहाँ पे डिपार्टमेंट में प्रॉपर हमारा चेकिंग होता है यहाँ पे कि कपड़ा कटिंग होने के बाद, स्टिचिंग होने के बाद, धागा कटिंग और चेकिंग होने के बाद में प्रॉपर वो मेजरमेंट वगैरह है कि नहीं है, ये सब कुछ हम लोग यहाँ पे बताते हैं। मेजरमेंट परफेक्शन होने के बाद में ये हमारा माल यहाँ पे आयन होता है। ठीक, आगे हमारा प्रॉपर आयन होता है। जो आयन होता है वो प्रॉपर स्टीम आयन होता है हमारा। स्टीम आयन होने के बाद में ये प्रॉपर पैकेजिंग हो जाता है। ये हमारा स्टीम आयन है। स्टीम आयन होने के बाद में हमारा ये पूरा पैकेजिंग हो जाता है। ये फिनिश प्रोडक्ट आपको फिर हमसे यहाँ मिलता है। ठीक है फ्रेंड। तो अगर आपको प्रीमियम क्वालिटी का टी शर्ट का मैन्युफैक्चर चाहिए, हमें कांटेक्ट कर सकते हो। और देखिए, ऐसा हमारा प्रोसीजिंग ऐसा होता है कुछ, हम सबसे पहले कॉटन का यार्न लेते हैं, निटिंग करके, डाइंग करके फैब्रिक हम लोग खुद बनाते हैं। यही एक सबसे बड़ा क्वालिटी है जिसकी वजह से हमारी फैब्रिक की क्वालिटी मेंटेन होती है और हमारे टी शर्ट की क्वालिटी मेंटेन होती है। तो अगर आपको खुद का ब्रांड बनाना है, खुद के ब्रांड नेम पे टी शर्ट बना के ऑनलाइन या ऑफलाइन सेलिंग करना चाहते हो, तो हमें जरूर कॉन्टेक्ट करें। थैंक यू वेरी मच।